स्माइल नमस्कार। मैं एक्यूप्रेशर एक्यूपंक्चर अल्टरनेटिव हीलिंग स्माइल लाइफ हेल्थ एक्सपर्ट डॉक्टर प्रिया प्रियदर्शनी आज आप लोगों के साथ बातें करूंगी स्माइल एनर्जी हीलिंग विथ कलर्स, है ना। कलर्स रंगों के द्वारा हर चीज़ का उपचार है। जैसा कि आप मेरे प्रीवियस वीडियोस में देखा है आपने किस तरह से कलर्स के थ्रू ट्रीटमेंट, है ना, बिल्कुल पॉसिबल है। कितनी हाई एनर्जी होती है। आज 25 तारीख है और हमारे गुरु प्रोफेसर पार्क जेओ सर का आज, है ना, मेमोरी इन्वायरमेंट में फैला हुआ है। इसीलिए आज मैं ये वीडियो बिल्कुल हार्टिएस्ट ग्रेटफुल होकर के ये वीडियो बना रही हूँ, क्योंकि गुरु प्रोफेसर पार्क जेओ सर ने जो कलर की चेतना हमें दी है वो आप लोगों तक भी पहुँचे। इसी, है ना, ध्येय के साथ, इसी इंटेंशन के साथ मैं कलर्स को बहुत ही स्माइलिंगली पॉइंट्स पे अप्लाई करके आप लोगों को अवेयर कराती हूँ कि आप भी इससे ट्रीट कर सकते हैं। वैसे तो कलर का बहुत ही डिटेल और डीप साइंस है, बहुत ही गहरी चेतना है, लेकिन छोटी छोटी वीडियोस में थोड़ी थोड़ी चेतना आपको मैं कलर्स की देते रहती हूँ। आज हम लोग कलर की चेतना में, है ना, बात करेंगे क्या इन्फेक्शन जब हमें हमारे बॉडी के अंदर आ जाता है, थोड़ा थोड़ा कफ कोल्ड, है ना, फीवरिश कंडीशन, थोड़ा, है ना, जो एक होता है ना इन्फेक्शनस हो जाना, मुझे लग रहा है कि आज मुझे, है ना, कफ कोल्ड, गला खरखर कर रहा है या इन्फेक्शन जैसा फील हो रहा है, फीवरिश कंडीशन है, देन इसके लिए आज मैं विथ कलर्स, है ना, कलर्स के थ्रू ट्रीटमेंट बताऊंगी। सबसे फर्स्ट कलर के बारे में अवेयरनेस मैं ये दे दूं कि कलर की एनर्जी, है ना, जितना आप फील करते हैं उतना ही ये आपके लिए वर्क करता है, क्योंकि इन्वायरमेंट में तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन आपको क्या चाहिए ये आपके ऊपर डिपेंड करता है ना, गुड और बैड, और स्माइल या अनहैप्पीनेस। चाहिए क्या उसके ऊपर डिपेंड करता है। देन कलर्स को हमने लिया और इसे एज ए मेडिसिन और एज ए इसकी एनर्जी वाइब्रेशन को हम लोगों ने फील किया, देन अप्लाई किया, तो हमारा कलर ट्रीटमेंट बहुत ही मैजिकल रिजल्ट देता है ना। एक एक कलर का अपना एक, है ना, कंसिस्टेंस है, अपनी उसकी ऊर्जा है, चेतना है। ओके, वीडियो को लंबा नहीं ज़्यादा करूँगी। इन्फेक्शन, है ना, कफ कोल्ड फीवरिश कंडीशन के लिए हमारा जो, है ना, एनर्जी कंसिस्टेंस कलर है ब्लैक में इन्फेक्शन को कम करने की, इन्फेक्शन को दूर करने की, इन्फेक्शन को भगाने की बहुत गहरी चेतना है ना। इसके अंदर वो एनर्जी है, वो पावर है, जिससे हम लोग हर तरह के इन्फेक्शन को दूर कर सकते हैं। ओके, ये है ब्लैक कलर कोई भी स्केच पेन, परमानेंट मार्कर आप ले सकते हैं। ओके, स्केच पेन एंड परमानेंट मार्कर ही, है ना, नेल पेंट नहीं ले लीजिएगा, है ना, ऐसा नहीं करना है। स्केच पेन एंड परमानेंट मार्कर। अब ये अप्लाई कहाँ करना है, इन्फेक्शन जैसा फील हो रहा है, फीवरिश लग रहा है कंडीशन, देन ये हमारे राइट हैंड में जस्ट थंब के नीचे, है ना, ये हमारा लंग्स का एरिया होता है। ओके, लंग्स के एरिया में बाइलेटरल, है ना, जो भी उठा हुआ भाग है, ओके, पूरे उठे हुए भाग में इस तरह से, है ना, कलर्स को अप्लाई भर लेंगे, ब्लैक कलर को। ओके, इस तरह से सेम एज इस हाथ में भी करेंगे। पूरा ये उठा हुआ एरिया जो लाइफ लाइन है, लाइफ लाइन के अंदर ये पूरा कलर कर लेंगे। अभी इसमें मैं कलर नहीं करूँगी, है ना, क्योंकि कलर में बहुत हाई एनर्जी होती है। अभी मुझे, है ना, इन्फेक्शन नहीं है, लेकिन इट्स ओके। इस तरह से पूरा का पूरा ब्लैक कर लेंगे। अगेन आपके थ्रोट में भी इन्फेक्शन फील, मीन्स इचिंग और इरिटेशन फील हो रहा है ना, फीवरिश है, देन ये हाथ का एरिया, है ना, ये आपका थ्रोट का एरिया, ये क्रॉसपॉन्डेंस सिस्टम जब आप पढ़ते हैं, है ना, सुजोग जब सीखते हैं तो बहुत गहरी चेतना इसकी होती है। ओके, देन ये थ्रोट क्रॉसपॉन्डेंस, इस तरह से आप यहाँ भी ब्लैक कलर बाइलैटरल लगा लेंगे। ओके, बाइलैटरल कलर्स के थ्रू।
अगेन इतना लगाने के बाद आपका जो है ना इरिटेशन एंड वो कफ एंड कोल्ड वाली फीलिंग शांत हो जाएगी। ओके, वैसे तो और भी पॉइंट्स हैं, इन्फेक्शन वगैरह के बहुत बहुत डिटेल पॉइंट्स हैं। हम लोग लिटिल फिंगर में भी बता दूं, राइट हैंड लिटिल फिंगर में भी ब्लैक कलर है ना, ये बहुत हाई चेतना है, इसे ट्राई ऑरिजिन कंसिस्टेंस की चेतना कहते हैं। ओके, तीनों जॉइंट्स में है ना इस तरह से ब्लैक कलर अप्लाई करते हैं राइट हैंड में। सो ये हमारे इन्फेक्शन को दूर करने में, बॉडी में कैसा भी इन्फेक्शन क्यों ना आ गया हो, ये बॉडी के अंदर हर तरह के इन्फेक्शन को दूर करने में मदद करता है ना, विथ स्माइल। एंड ऑल्सो किडनी, मैंने प्रीवियस वीडियोज़ वगैरह में है ना किडनी का लोकेशन बहुत है ना अच्छे से बताया है, लेकिन फिर से बता दूं, इंडेक्स फिंगर से है ना जहाँ गड्ढा बंद होता है ये है ना, यहाँ से जाते जाएंगे और जहाँ गड्ढा ब्लॉक कर जाता है वो एरिया आपकी किडनी का होता है। इंडेक्स फिंगर एंड लिटिल फिंगर, गड्ढा ब्लॉक, ऊपर बोन्स, ढेर सारे बोन्स है, कार्पल बोन्स, देन जहाँ ब्लॉक किया ये किडनी। सो किडनी को भी है ना, इसकी भी एनर्जी अच्छी रहे, इसीलिए ब्लैक कलर इस पर अप्लाई करते हैं। ये है ना सेम एज बोथ हैंड में होगा, बोथ हैंड, ये सारा ट्रीटमेंट आप बोथ हैंड में करेंगे। ओके, इसी तरह से गड्ढा सेलेक्ट करेंगे, उस गड्ढे में इस तरह से कलर अप्लाई करेंगे। मैजिकल है ना, दोनों हाथ में ये लंग्स और थ्रोट का पॉइंट, कलर पॉइंट लगाएंगे, कलर लगाएंगे। इस हाथ में मैंने नहीं लगाया है, लेकिन आप लगाएंगे जब भी है ना कफ कोल्ड फिब्रिस कंडीशन हो तो। सो इन्फेक्शन को कभी बॉडी के अंदर है ना आ भी गया तो भी ये कलर्स बहुत मैजिकल रिजल्ट आपको देंगे, है ना, इतनी हाई एनर्जी के साथ आपको क्योर करेंगे कि आप भी आश्चर्य में आ जाते हैं। क्योंकि हमारे एक्यूप्रेशर चिकित्सक है ना, एक्यूपंक्चर अल्टरनेटिव हीलिंग साइंस में जितने भी चिकित्सक जो प्रैक्टिस कर रहे हैं उन लोगों ने तो इनसे बहुत मैजिकल रिजल्ट लिया है। और आई होप सो कि सारे लोग, इन जनरल लोगों ने भी इससे, जो हमारे है ना कनेक्शन में है, पेशेंट्स वगैरह है ना, जो स्टूडेंट्स हैं, वो सारे लोगों ने इसका मैजिकल रिजल्ट लिया है। अब है बारी आपकी, है ना, इन जनरल सारे लोगों तक ये पहुँचे, क्योंकि ये कलर की चेतना इतना सिंपल ट्रीटमेंट जहाँ पे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये बाकी लोगों तक नहीं पहुंच रही, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसीलिए गुरु प्रोफेसर पार्क जेऊ सर है ना एंड सब बेस्ट जो हीलर्स होते हैं, एक्यूप्रेशर अल्टरनेटिव साइंस के डॉक्टर्स होते हैं, वो ये चाहते हैं कि सारी है ना एनर्जी वर्ल्ड की कहानियाँ, एनर्जी वर्ल्ड की एनर्जी, स्माइल एनर्जी आप लोगों तक पहुँचे। और उसी में मैं भी इस चीज़ को है ना बहुत काइंडली हार्टली आप लोगों तक पहुंचाना चाहती हूँ। तभी ये वीडियो आप लोगों के लिए मैं बना रही हूँ कि हर लोगों तक ये पहुँचे कलर्स, है ना, स्वीट एंड सिंपल ट्रीटमेंट। ओके, सो वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, लेकिन कलर की चेतना के साथ विथ स्माइल आप लोग क्या ट्रीटमेंट कीजिए। हर कोई चेतना के साथ अप्लाई करेंगे और रिजल्ट देना ही देगा, है ना, देना ही होता है, कलर्स में वो पावर है। और इसे 2-2 घंटे पे अप्लाई करेंगे अगर क्रॉनिक है तो, और सिंपल है तो एक बार में भी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। ओके, और कलर लगाते के साथ अपना काम करते हैं। मिनिमम 2 घंटे कलर्स को लगाएंगे, है ना, उसके बाद धुल भी गया कोई बात नहीं। ओके, सो स्माइल, थैंक यू। एंड हम लोग फिर से दूसरे नेक्स्ट वीडियोस में मिलेंगे। जो भी आप है ना, जो भी टॉपिक आप चाहते हैं कि मैं उस पर वीडियो बनाऊं, कलर की चेतना दूं, तो कमेंट बॉक्स में भी बोल सकते हैं। और काइंडली सारी जगह ये वीडियो पहुंचे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देंगे। सो सिंपल सी बात है कि स्माइल एनर्जी हीलिंग वर्ल्ड बहुत ही पावरफुल है। सो स्माइल, थैंक यू, and smile, namaskar, and God bless.